एवरीवन, मैं हूँ वर्षा और आप सभी देख रहे हैं माइक्रोवेव रेसिपीज। आज हम बनाएंगे चॉकलेट केक बिना कंडेंस्ड मिल्क और बिना एग का यूज किए। क्योंकि हम इसे माइक्रोवेव में बना रहे हैं तो बनाने में लगेंगे सिर्फ 5 मिनट। चॉकलेट केक एकदम स्पॉन्जी, मॉइस्ट और सॉफ्ट रहेगा। तो वीडियो के एंड में हम सीखेंगे केक का स्पेशल डेकोरेशन जो बिना व्हिपिंग क्रीम और बिना चॉकलेट गनाश के किया जा सकता है। तो वीडियो को आखिरी तक फॉलो कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। माइक्रोवेव चॉकलेट केक बनाने के लिए एक बोल में हम लेंगे आधा कप तेल। आप किसी भी रिफाइंड ऑयल का यूज कर सकते हैं। आधा कप दही, आधा कप पिसी हुई चीनी। एक विस्क की मदद से इन्हें अच्छी तरह से फेंट लीजिए। इसे जब तक फेंटिएगा जब तक कि चीनी घुल नहीं जाती और ये मिक्सचर कंडेंस्ड मिल्क की कंसिस्टेंसी पर ना आ जाए, कुछ इस तरह। बोल पर रखिए एक छन्नी और इसमें हम लेंगे 1 + 1/4 कप मैदा यानी कि सवा कप मैदा, 2 टेबलस्पून कोको पाउडर, आधा टीस्पून कॉफी पाउडर। कॉफी पाउडर डालना ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगी कि आप डालिएगा। इसे डालने से केक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। 3/4 टीस्पून बेकिंग सोडा। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम छान लेंगे। मिक्स करके इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। मिक्स करते टाइम आप नोटिस करेंगे कि ये बैटर बहुत ज्यादा गाढ़ा है। इसमें डालेंगे आधा कप दूध। सारा दूध एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा सा हम अभी डालेंगे और थोड़ा मिक्स करने के बाद जो दूध हमने कप में बचाया था उसे भी डाल लेंगे और इसका एक फ्लोई कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार करेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये बैटर ना ही ज्यादा गाढ़ा है और ना ही पतला। एक परफेक्ट केक बनाने के लिए कुछ इसी तरीके का बैटर बनाकर हमें तैयार करना है। तो केक बैटर बनकर हो गया है तैयार। इसे हम साइड में रख देंगे और दूसरी ओर एक माइक्रोवेव सेफ ग्लास बोल को हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। इसके ऊपर लगाइए बटर पेपर और बटर पेपर के ऊपर भी हल्का सा तेल लगा लीजिए। तैयार केक बैटर को हम इस बोल में ट्रांसफर कर लेंगे और माइक्रोवेव कीजिए इसे 5 मिनट के लिए। तो तैयार है चॉकलेट केक। केक ठीक से कुक हुआ है या नहीं, इसे जानने के 3 तरीके हैं। पहला, केक बोल की साइड्स को छोड़ देगा। दूसरा, जब आप केक को टच करेंगे तो ये बहुत स्पॉन्जी लगेगा, यानी कि दबाते ही ये वापस ऊपर की ओर आएगा। और तीसरा तो आप सभी लोग जानते ही हैं, इसमें एक टूथपिक इंसर्ट कीजिए। अगर ये टूथपिक क्लीन बाहर आए यानी कि केक कुक हो चुका है। केक को बोल में से निकालने के लिए एक चाकू की मदद से हम इसके किनारों को ढीला कर लेंगे। इस पर एक प्लेट रखिए और बोल को उल्टा कर दीजिए। ये देखिए केक कितनी आसानी से डीमोल्ड हो गया। बटर पेपर को हम हटा लेंगे। केक को वापस से सीधा करने के लिए इस पर हम फिर से एक प्लेट रखेंगे और इसको फ्लिप कर देंगे। और जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से प्रॉमिस किया था, वीडियो के एंड में हम सीखेंगे एक स्पेशल केक डेकोरेशन, जिसके लिए आप पेपर को 4 स्ट्रिप्स में कट कर लीजिए और वीडियो में दिखाए गए तरीके से उनको केक के ऊपर अरेंज कर लेंगे। छन्नी के ऊपर लेंगे 1 बड़ा चम्मच पिसी हुई चीनी और केक के ऊपर इसे डस्ट कर देंगे। पेपर को सावधानी से इसके ऊपर से हटा दीजिए। तैयार है सिंपल सा केक डेकोरेशन। इसमें ना ही आपको व्हिपिंग क्रीम यूज करना पड़ा और ना ही चॉकलेट गनाश।
चॉकलेट केक तो बन गया है, डेकोरेट भी हो गया है। अब इसको कट करके भी देख लेते हैं। ये बिल्कुल आसानी से कट हो रहा है। केक एकदम स्पॉन्जी, सॉफ्ट और फ्लेकी बना है, अंदर से परफेक्टली पका हुआ है। आई होप कि आपको इस सिंपल माइक्रोवेव चॉकलेट केक का वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो ना, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ में ही शेयर कीजिए इस वीडियो को उन दोस्तों के साथ जो माइक्रोवेव कुकिंग सीखना चाहते हैं, ताकि वो लोग भी इस वीडियो का बेनिफिट ले पाएं। अगर आप फ्यूचर में भी इसी तरह के वीडियोस चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे आपको एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन नजर आएगा, उसे दबाइए। उसके पास में ही दिखेगी आपको एक घंटी, उस घंटी को भी दबा दीजिए। घंटी को दबाने से ये होगा कि मैं जब भी नया वीडियो डालूंगी तो आपके पास आएगा एक नोटिफिकेशन और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। मिलती हूँ आपसे किसी नई माइक्रोवेव रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।